सो गाइस ये देखो गोलगप्पे का पानी। जो लोग और लड़कियां शौक से गोलगप्पे वाले भैया से बोलते हैं कि थोड़ा सा पानी डाल दो, थोड़ा सा पानी और डाल दो, तो भाई देख लो ये पानी हम सप्लाई करते हैं, ठीक है। हम जितने भी कबूतरबाज हैं, ठीक है, और लोग इसे शौक से पीते हैं, खरीदते हैं ये, और हम ये फेंक दिया करते हैं। देख रहे हो हमारी अमीरियत।